हजरत हुज्जतुल इस्लाम रहमतुल्लाह अलैह उनका एक शेर है, मिराज का वाकया बयान करते करते वो बयान फरमाते हैं, कहते हैं वो हजरत जिब्रील अमीन ने आके कहा था ना, या रसूलल्लाह चलिए, गोया अल्लाह ताला ने तलब किया। वो किसी शायर ने कहा था सरे लामकान से तलब हुई और सुबह मुंतहा वो चले नबी। कोई हद है उनके उरूज की? बस इतना बता देते हैं, बलगल गुलाबे कमाले कशफत दुजाबे जमाल ही हसनत जमीओ खिसाल ही सल्लू अलैहि। तो हुज्जतुल इस्लाम रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि हुजूर जा रहे हैं, ना बुलाने वाले ने नाम लेके कहा है कि कौन बुला रहा है, नाम नहीं लिया, जाती नाम नहीं लिया, सिफ्त से बात की, और न ये कहा मैंने किसको बुलाया, कितना कहा, सुबहान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही, पाक है वो जात। अब मेरा ख्याल है कि तर्जमे की जरूरत, सबको पता है किस जात की बात हो रही है।